कानों में सीटी की आवाज आना, कान साए साए करना या टिनिटस की समस्या दोस्तों, हमेशा ही कान में अलग अलग तरह के साउंड आते रहते हैं, बहुत ही ज़्यादा इरिटेट करती है। ये समस्या जब शुरुआत में होती है ना दोस्तों, तो आप बिल्कुल इसे सहन नहीं कर पाते हैं, क्योंकि जब आप शांति से सोते हैं तो भी आपको ये परेशान करती है। शांति से आप बैठे रहते हैं तो आपको खुद की ही कानों की आवाज़ परेशान करती है दोस्तों, जबकि ये दूसरे को, किसी को पास बैठे को सुनाई नहीं देगी, लेकिन आपको खुद को ये इतनी ज़्यादा इरिटेट कर देती है कि आपके माइंड को अच्छे से रिलैक्स होने ही नहीं देती। तो इस समस्या से बचने के लिए आपको मैं कुछ उपाय बताऊंगी, नुस्खा बताऊंगी। आप वीडियो को पूरा देखना और जैसे आपको बताया है ना, उस तरीके से आप कुछ दिन इसे आजमा कर देखना। जो वीडियो के लास्ट में मैं सारी चीज़ें आपको बताने वाली हूँ। तो इसके लिए हम नुस्खा तैयार करते हैं। जिनको भी कान में अजीब अजीब तरीके की साउंड आती रहती है, यानी टिनिटस की समस्या हो गई है, उनके लिए ये उपाय है दोस्तों। अगर आपको ये समस्या अभी अभी शुरू हुई है ना, तो आप अभी से ध्यान ले लें, क्योंकि ये जो समस्या है ये एक बार आने के बाद अगर आप शुरुआत में ध्यान नहीं देंगे ना, तो ये लंबे समय तक चलेगी और हो सकता है कि कभी जाए ही नहीं। तो इस तरीके से आप इस नुस्खे को आजमा कर देखना। इसके साथ कुछ बातें बताऊंगी, वो भी आपको ध्यान में रखनी है, तो आप इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहले हमने नुस्खा तैयार करने के लिए, आपने देखा यहाँ पे हमने एक मीडियम साइज की प्याज ली थी। प्याज को लेकर छिलका निकालकर और साफ पानी से धोना है। प्याज अच्छे से साफ हो जानी चाहिए, क्योंकि प्याज के ऊपर भी ब्लैक कलर की फंगस जो होती है ना, वो बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है। वो आपको बिल्कुल भी इसके अंदर दिखाई नहीं पड़नी चाहिए दोस्तों। इसलिए आप प्याज को छीलने के बाद में फिर धोकर साफ करना और फिर कपड़े से पोंछ ले, पानी नहीं होना चाहिए इसके ऊपर। और उसके बाद में आपको इस तरीके से ग्रेट करना है, या फिर आप इसके बड़े बड़े स्लाइस करके जो मिक्सर का जार होता है उसमें पीस सकते हो। लेकिन सेफली आपको जो मैं यहाँ पे ये नुस्खा बनाने के लिए बता रही हूँ, उसके लिए आप इस तरीके से ग्रेट करके लेना, क्योंकि कई बार जार के अंदर भी हम तीखी चीज़ें पीस लेते हैं, और कई बार क्या होता है किसी किसी के जार में हल्का फुल्का सा उसका असर रहता है। इसलिए आप इस तरीके से बनाकर तैयार करें तो ये ज़्यादा अच्छा बनकर तैयार होगा। ये देखिए, ये हमने 2-3 चम्मच जो है प्याज ग्रेट करके ले ली है। रस इसमें आप देख रहे हैं। अब एक छलनी लेनी है, या फिर कॉटन का कपड़ा ले सकते हो आप, और दूसरा बर्तन ले ले, उसमें छलनी को रखकर पूरी प्याज डालकर, और इसका रस हमें चाहिए दोस्तों, लेकिन बिल्कुल अच्छे से छान कर लेना है। छलनी जो है आपकी एकदम अच्छी होनी चाहिए, टूटी फूटी नहीं होनी चाहिए, जिससे कि प्याज के टुकड़े इसके अंदर जाएं नहीं। एकदम आपको क्लियर इसका जो रस है वो ले लेना है। इस तरीके से आप रस को निकाल लें। 3-4 चम्मच रस आपको मिल जाएगा, वो काफ़ी है इस नुस्खे को बनाने के लिए। इससे ज़्यादा रस की ज़रूरत नहीं है। अब जो ये प्याज बची हुई है आपकी, बाकी जो थोड़ी सी ग्रेट करते टाइम बच गई थी, इसको आप सब्जी वगैरह बनाने के लिए इस्तेमाल कर ले। जब भी आपको सब्जी वगैरह बनानी है ना, उसी समय आप प्याज में से थोड़ा सा रस निकाल लें, जो आपके काम आ जाए, क्योंकि इस नुस्खे को आप लंबे समय के लिए बनाकर नहीं रख सकते हैं। 1-2 दिन ही इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। और नुस्खा आपको कुछ समय के लिए आजमाना होगा, क्योंकि टिनिटस की जो समस्या है दोस्तों बहुत ही बुरी होती है। मैं आपको साफ साफ शब्दों में बोलती हूँ, आपको इतना ज़्यादा परेशान कर लेती है ना, ये वो समस्या है कि आप किसी को बता भी नहीं सकते। दूसरा जिसको ये समस्या नहीं है वो इसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकता ये किस कदर आपको परेशान करती है। तो इतना रस आप ले लें। लेने के बाद में आपको इसको बनाकर तैयार कैसे करना है मैं आपको दिखा देती हूँ। आपको स्टील के बर्तन का यहाँ पे इस्तेमाल करना है, और उसमें डालकर आपको गैस के ऊपर रखकर इसको थोड़ा सा पकाना है। एकदम अच्छे से रखकर बहुत देर तक नहीं पकाना है। आप कटोरी में लें और इस तरीके से पकड़कर इसको बिल्कुल, ये देखिए मैं कैसे हिलाते हुए इसको गर्म कर रही हूँ, बस इसी तरीके से आपको ये गर्म करना है। जब इसमें इस तरह का उबाल आने लग जाएगा ना, तो आप ये समझिए, ये देखिए ये पक कर तैयार हो गया है। तुरंत ही आप गैस का फ्लेम बंद कर दें और इसको गैस से नीचे उतार कर और तुरंत ही आपको छान कर ले लेना है, जिससे कि ये ज़्यादा और ना पक सके, क्योंकि बहुत देर तक हमें इसे नहीं पकाना है। जैसे ही इसमें उबाल आएगा आप उतार कर दूसरे कांच के या फिर ऐसे बर्तन में छान कर लें, जिससे कि ये जल्दी सी
ठंडा हो जाए। बस यहाँ पे छानने के बाद में और एकदम ही साफ सुथरा सा रस आपको मिल जाएगा। इसको पूरी तरह आपको ठंडा होने देना है। गरम गरम का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। इस्तेमाल करने के दो तरीके यहाँ पे आपको मैं बता रही हूँ दोस्तों। एक तो यहाँ पे मैं क्लियर आपको बता देती हूँ, जिनके कान में इन्फेक्शन वगैरह की समस्या है वो बिना डॉक्टर की सलाह के बिल्कुल भी कुछ भी इस्तेमाल ना करें, क्योंकि कई बार कानों में इन्फेक्शन होता है और कुछ भी आप इस तरह का अगर इस्तेमाल करते हो ना, घर की चीज़ें, जैसे कोई बता देता है ऑयल डाल ले कान के अंदर, तो नहीं डालना चाहिए, या फिर बाकी के जो भी चीज़ें हैं नहीं डालनी चाहिए बिना डॉक्टर की सलाह के। लेकिन हाँ, सिर्फ अगर आपको टिनिटस की समस्या है तो आप इस तरह के नुस्खों का इस्तेमाल कर सकते हो बताए गए तरीके से। तो आपको क्या करना है, जिनको इन्फेक्शन वगैरह है डॉक्टर की सलाह लें, और नॉर्मल है वो इस नुस्खे का उपयोग 2 कॉटन बॉल ले लें दोस्तों, उनको आप हल्का सा गीला करके और इसको अपने कान में अच्छे से लगा ले। बहुत ज़्यादा रस नहीं होना चाहिए, एक्स्ट्रा रस है तो निकाल दें इसको, और सिर्फ आपको दोनों साइड कान में ये रात के समय लगाकर सो जाना है। कॉटन बॉल अगर आप नहीं लगा सकते हैं तो आप इस रस की 2-2 ड्रॉप जो है अपने कानों में डाल सकते हैं। कान में डालकर 5-7 मिनट के लिए रहने दें। उसके बाद में कान को अच्छे से ब्रश की सहायता से साफ कर लें, और आपको रोजाना दिन में 2 बार इसका इस्तेमाल करना है, और इसको बनाकर आप 1 से 2 दिन ही इस्तेमाल करें। उसके बाद में आप रोजाना ताज़ा बना कर ले दोस्तों। इसको रखकर आप लंबे समय तक इस्तेमाल नहीं कर सकते। कम से कम आपको ये महीने 1.5 महीने इस्तेमाल करना होगा। इसके साथ साथ आपको जो कान में टिनिटस की समस्या के लिए योग बताए जाते हैं, उसके लिए आपको YouTube पे बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे। कान के जो समस्या है ना, उसमें योग करना बहुत ही जरूरी है दोस्तों। दोनों जो नुस्खा आपको बताया है उस साथ साथ आप योग करेंगे, कम से कम 1.5 महीने में आपको इसका रिजल्ट बेहतरीन नजर आएगा। आप करके देखना, क्योंकि इस समस्या में ऐसा नहीं है कि आप 1-2 दिन नुस्खे आजमा लेंगे, योगा कर लेंगे तो आपको फायदा हो जाएगा। नहीं, जैसे ये समस्या धीरे धीरे आती है ना, बढ़ती जाती है, वैसे ही इस समस्या को जाने में टाइम लगेगा। अगर आप लगातार नुस्खा आजमाते हैं और योगा वगैरह करते हैं, जिनको एलर्जी वगैरह रहती है ना नाक की, उनको भी ये समस्या बहुत ज्यादा हो जाती है। जिनको बार बार एलर्जी की शिकायत होती है उनको सबसे पहले एलर्जी का इलाज करवाना चाहिए। उसके बाद में टिनिटस की समस्या का आप घर में ही उपचार कर सकते हो दोस्तों। बहुत ही असरदार सा उपाय आपके साथ शेयर किया है, और किसी बुजुर्गों का बताया हुआ उपाय है ये, और आजमाया हुआ उपाय है जो मैंने आपके साथ शेयर किया है। अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे, तो प्लीज वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना, लाइक करना, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। कमेंट करके जरूर बताना नुस्खा आपको कैसा लगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।